नाज़रीन, हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे मालम जब्बा में। मालम जब्बा एक तारीख़ी और एक मशहूर सियाहती पॉइंट है, लेकिन यहाँ पे कोई भी जो है कोई पार्क वगैरह नहीं है, कोई इस तरह की सहूलत नहीं है सिवाय इस एक होटल के जो आपको अभी नज़र आ रहा है, पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल। और इसकी मलकियत में ही एक ज़िप लाइन है और एक ये चेयर लिफ्ट है सामने। तो कोई ख़ास चीज़ नहीं। तो अलबत्ता यहाँ पे आके मैंने ये सोचा कि चले क्यों ना हाइकिंग की जाए, तो मैं हाइकिंग करूँगा यहाँ पे साथ साथ और आपको साथ अपने लेके जाऊँगा। कुदरती मनाज़र इंशाल्लाह देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अच्छा जी, हमने देख के ना सारे हालात हालात से मुराद ये है कि ज़िप लाइन है, ये देखें साथ साथ जा रही है ऊपर को, और साथ है इधर साथ खूबसूरती। तो हमने ये फैसला किया कि भाई गाड़ी में बैठे बिठाए तो आए ही हैं पता नहीं कितने घंटे, सैकड़ों घंटे शायद सफ़र कर लिया, तो क्यों ना एक्सप्लोर किया जाए पैदल वॉक करके। साथ साथ एक ट्रैक जाता है ये चेयर लिफ्ट के साथ साथ। तो यहाँ की जो खूबसूरती है और जो चलने का मज़ा है चार में, वो उसका तो अपना ही मज़ा है ना। तो ये देखते जाएं आप, कुदरती मनाज़र हैं, फूल हैं साथ साथ, जंगली फूल। तो ये मुझे याद आ रहा है, रावलाकोट पढ़ते रहे हैं तो बाज़ का हम अंदरूनी रास्तों से होके तो अपनी रिहाइश गाँव तक जाते रहे हैं। तो आज वही दोबारा से याद आ रहा है, उसी तरह के पथरीले रास्ते, झड़ें, दरख्त, नाले हैं। तो खैर स्टेमिना वैसा नहीं रहा जैसा तब होता था, लेकिन चलें ट्राई तो की जा सकती है। भाग रहा हूँ वैसे मैं तो तो हम जाएंगे जी टॉप पे इंशाल्लाह एक्सप्लोर करने के लिए। ये साथ जिप लाइन ऊपर ऊपर, लेकिन ये साथ चलने में ज़्यादा मज़ा है। ऐसे खूबसूरती भी आपको साथ साथ ज़्यादा दिखानी है। बड़े खूबसूरत फूल और मनाज़र हैं यहाँ पे। ये पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल, उसकी बिल्डिंग सामने नज़र आ रही है। तो हमारा सफ़र है ऊपर को, तो चलते हैं। मैं आता जा रहा हूँ यहाँ पे हाइकिंग करते हुए, बहुत इंजॉय कर रहा हूँ। साथ साथ मेरे देखें ज़िप लाइन है, ये ऊपर जा रही है तो नीचे आप देखें किस कदर ज़बरदस्त नज़ारा। सामने पीसी होटल आपको अब नीचे नज़र आ रहा है, जिसके नीचे से मैंने सफ़र शुरू किया था। अब इसकी हाइट पे आ गया हूँ। वो देखें सामने गाड़ियाँ आपको नज़र आ रही होंगी, पार्किंग वगैरह है जहाँ पर, और इस तरफ तो जंगल के नज़ारे हैं आइए ऊपर से मज़ीद मैं दिखाता हूँ। जंगली पौधे मेरे साथ साथ हैं, जड़ी बूटियाँ, श्रब्स हैं, बड़ी खूबसूरत सी प्यारे से फूल हैं तो हम चलते जा रहे हैं बाहर। टॉप थोड़ा दूर है बस। तो सेजिटेरियन जो जिबिलत है उसकी कह लें कि यहाँ पे अब शांति हो रही है ज़रा उसकी अच्छा नाजरीन, हम पहुँच चुके हैं तकरीबन टॉप के पास, टॉप ऑफ द मालमा जब्बा हाइट। यहाँ पे ये देखें एक कॉटेज भी बना हुआ है, मैं अभी इस पे बैठूँगा तो आगे फिर ये है 1-2 मिनट ऊपर, और हाइट देख के तो इसके बाद जो है सफ़र शुरू करूँगा नीचे को।